अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल मंजू रेसिपीज़ फूड ब्लॉग। आज की हमारी रेसिपी है ग्रीन चिकन। तो चलिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे चिकन ले लिया है, इसको वॉश करके ले लिया है अच्छे से। 8 किलो हमारा चिकन है। चलिए, इसको हम अब बनाना शुरू करेंगे। ये हम चिकन में थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, सिर्फ हमें 2 बॉईल आए इतना ही पानी लेना है। तकरीबन मैंने 8 किलो चिकन में आधा जग पानी डाला है। और नमक, अदरक लहसुन टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। बाद में भी हम ऐड करेंगे, हाफ़ इसमें डालेंगे और बाद में जब हम ग्रेवी बनाएंगे तब हाफ़ डालेंगे। अभी हम इसको पकने के लिए रख देंगे। आधा पक जाएगा तब हम इसको चेक कर लेंगे। ये हमारा आधा पक चुका है चिकन। इसको हम चिकन का स्टॉक अलग कर देंगे और चिकन अलग कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने ले लिए है इसके मसाला बनाने के लिए 300 ग्राम काजू लिया है और एक पूरी पेंडी कोथिमीर की ली है और तकरीबन पाव किलो मिर्ची ली है मैंने। टेस्ट के हिसाब से हम डालेंगे, अगर तीखी है तो कम कर सकते हैं। ये मैंने 200 ग्राम मलाई ली है, फ्रेश मलाई, और दही लिया है 1 किलो। और इसका हमें पेस्ट बनाना है, दही, मलाई और काजू का। ये एक पेस्ट हम अलग से बना कर रख लेंगे। एक और पेस्ट बनाएंगे हम, दही, कोथिमीर और हरी मिर्च और थोड़े से बचे हुए काजू इसमें भी हम डालेंगे और इसकी भी एक ग्रेवी बनाकर ले लेंगे। टोटल पूरी ग्रेवी हमें इसमें ही डालना है। यहाँ पे हमने एक बड़ा भगोना ले लिया है जिसमें हम तकरीबन आधा किलो के ऊपर ही तेल डाले हैं। तेल हम कम ही यूज़ करेंगे यहाँ पे, क्योंकि हमारे मलाई का भी पकने के बाद ऑयल छूटता है। तो इसलिए हम यहाँ पे कुछ खड़े मसाले हैं जिसमें शाज़ीरा, इलायची, दालचीनी और तेज़पत्ता है। इसको हम सभी को अच्छे से डालकर भूनना है। कांदा और मसाला अच्छे से एक बार भून जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा चिकन जो हमने बॉईल करके रख लिया था। ये हल्का सा हमारा कांदा पक चुका है। अभी हम इसको स्टॉक अलग कर देंगे और चिकन अलग इसमें डाल देंगे। स्टॉक हम बाद में ग्रेवी में डालेंगे। जब हमारा पूरा मसाला भूनकर तेल छूट जाएगा तब हम स्टॉक का यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम चिकन इसको सेपरेट करके ले लेंगे। चम्मच से बहुत लेट हो रहा था तो मैंने प्लेट से ही ले लिया। चलिए, अभी हमारा चिकन, हम इसको अच्छे से मसाला मिक्स कर देंगे जो कि हमने कांदा का नीचे भून कर रखा था। कांदा और चिकन अच्छे से मिक्स हो जाए एक बार, फिर इसमें हम ऐड करेंगे हमारा मसाला जो हमने बना कर रखा था। दही, काजू, कोथिमीर, हरी मिर्च, इसका पेस्ट है ये। इस मसाले को भी हम अच्छे से मिक्स करके तकरीबन स्लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि मसालों का अच्छे से ऑयल छूट जाए। यहाँ पे हमारा मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। चलिए, अभी हम इसमें जो हमने अदरक लहसुन थोड़ा डालना था, अभी हम यहाँ पे वो ऐड कर देंगे। तकरीबन जब मैंने 2 चम्मच डाला था बड़े, यहाँ पे मैंने 1.5 चम्मच डाला है और थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से नमक भी ऐड कर दिया है। इसको अब अच्छे से भून कर ले लेंगे। हल्का सा इसका मसालों का तेल छूट जाए और मसाले अच्छे से सूख जाए तब तक हम इसे भून लेंगे। लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च पाउडर, 1 बड़ा चम्मच है, और 1 बड़ा चम्मच मैंने गरम मसाला डाला है, घर का पिसा हुआ। इन सभी चीज़ों को हम ऐड करके अच्छे से इसको दम पर रख देंगे। अच्छे से इसका ऑयल छूट जाएगा। जो हमने मलाई वगैरह डाली है इसमें, ये पानी सूख जाएगा और इसका ऑयल छूट जाएगा। चलिए, अभी हम इसको मसालों के साथ भी अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे ताकि सभी मसाला हमारा नीचे चिकन को भी अच्छे से लग जाए। चिकन फूटे ना, इस वजह से मुझे आहिस्ते आहिस्ते साइड से फिराना पड़ रहा है, वरना चिकन टूट जाएगा। अच्छे से गल चुका है हमारा चिकन। चलिए, अभी हम इसको स्लो पे रख देंगे। यहाँ पे हम देखेंगे अच्छे से हमारा ऑयल छूट चुका है। चलिए, अब हम इसमें थोड़ा सा क्रीम भी ऐड कर देंगे। क्रीम से भी हमारे ग्रेवी में बहुत ही अच्छा टेक्सचर भी आता है और टेस्ट भी आता है। चलिए, अभी हम इसमें थोड़ा कटा हुआ कोथिमीर भी ऐड कर देंगे। कोथिमीर ऐड करके हम इसको अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पे क्रीम भी ऐड कर देंगे, जो कि मैंने अमूल का क्रीम लिया है। देख रहे हैं आप, अच्छे से हमारा ऑयल छूट चुका है। इसमें हमने चिकन का स्टॉक यूज़ कर लिया है। इसमें हल्का सा हम ग्रीन हो जाए चिकन हमारा
इसलिए हम कोथिमीर का यूज़ कर रहे हैं। अच्छे से ऑयल छूट चुका है। अभी यहाँ पे क्रीम डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको सर्व कर सकते हैं। अभी हमारा चिकन रेडी है। यहाँ पे मैंने कोथिमीर डालकर इसको अच्छे से गार्निश कर लिया है। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।